दलिया खाने के फायदे। नंबर 1, दलिया में भरपूर फाइबर होता है जो पाचन को स्वस्थ रखता है और कब्ज से राहत दिलाता है। नंबर 2, दलिया के सेवन से आपका पेट लंबे समय तक भरा हुआ होता है जो वजन कम करने में मदद करता है। नंबर 3, दलिया कार्बोहाइड्रेट से भरपूर है जो आपकी बॉडी को एनर्जेटिक और एक्टिव बनाए रखती है। नंबर 4, दलिया में कम कोलेस्ट्रॉल होता है जो आपके हृदय के लिए अच्छा है। यह हेल्दी कोलेस्ट्रॉल लेवल बनाए रखने में भी मदद करता है। नंबर 5, दलिया का कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स ब्लड शुगर पर धीरे धीरे असर डालता है जिससे यह डायबिटीज के लिए बेहतर है।